हेलो दोस्तों, एसजी मेडिसिन यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। अगर मेरे चैनल पे आप लोग नए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। आइए हम लोग बात करते हैं कफ सिरप के बारे में। कफ सिरप किस किस बीमारियों में इसका उपयोग होते हैं, इसके कितने डोज होते हैं, इसके कितने साइड इफेक्ट होते हैं, इसे कब लेना चाहिए या कब नहीं लेना चाहिए, इस सारी बात इस वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे। मेकाबेरी एलेस, डेल्टस एलेस, लेक्सोस एलेस, चेरिकॉफ एलेस, मैक्रेल एलेस, ब्रोजेडेक्स एलेस, अस्कोरिल एलेस, अल्कोफ सिरप, ग्लिंटस बीएम। इसका कॉम्पोजिशन एम्ब्रोक्सेल, लिवोसल्बुटामोल, ग्वाइफेनेस होता है और दूसरा कॉम्पोजिशन एम्ब्रोक्सेल, ग्वाइफेनिस, टर्बुटालाइन होता है। इसका इस्तेमाल हम लोग खांसी को ठीक करने में करते हैं। जब नाक और श्वसन नली और फेफड़े के बलगम को पतला करता है, जो आसानी से बाहर निकल जाते हैं, और आँखों में जो पानी आते हैं उसकी समस्या को भी यह सिरप ठीक करता है, और दमा को ठीक करता है, अस्थमा को ठीक करता है, ब्रोंकाइटिस को ठीक करता है, किसी प्रकार के एलर्जी को ठीक करता है, धूल कण की वजह से खांसी जो होते हैं उसे ठीक करते हैं, खांसी की वजह से गले में घरघराहट होते हैं या बलगम नहीं निकल पाते हैं उसे ठीक करते हैं, सर्दी को ठीक करते हैं, नाक का बहना को ठीक करते हैं, और भी कई तरह के खांसी की बीमारियों में इसका उपयोग किया जाता है। इसका डोज 12 साल से अधिक उम्र के बच्चे के लिए खाना खाने के बाद 5 ml और रात को खाना खाने के बाद 5 ml दिया जाता है, और एडल्ट के लिए सुबह खाना खाने के बाद 10 ml और रात को खाना खाने के बाद 10 ml दिया जाता है। पेशेंट की कंडीशन को देखकर डोज को अधिक या कम भी किया जा सकता है। यह सिरप लेने से पहले अपने आसपास के डॉक्टर से सलाह जरूर लेकर ही यह सिरप का सेवन करें। इसके कुछ साइड इफेक्ट भी होते हैं, जैसे कि कब्ज बनना, लूज मोशन होना, चक्कर आना, उल्टी होना, शरीर में दाना निकलना, और भी कई तरह के साइड इफेक्ट हो सकते हैं। ऐसे में आप अपने आसपास चिकित्सक में जाकर तुरंत ही संपर्क करें। यह सिरप सभी मेडिकल स्टोर पे आसानी से उपलब्ध होते हैं।